So, good evening everyone. I hope you all are ready to start a new batch. So, good evening Neha, good evening Sandhu, Saif Noor, good evening Daksh. Yes, beta, the initial few lectures of live classes will be streamed on YouTube, but complete lectures you can only see in PW Meded app. ठीक है, तो शुरुआत के कुछ lectures ही सिर्फ बेटा YouTube पे हैं, ताकि बच्चों को idea लग सके कि pharmacology क्या है. Agree? तो बेटा I hope you are very excited just like me. मैं भी बहुत excited हूँ. हम start करने वाले हैं बेटा pharmacology. Okay, and before starting pharmacology, remember one word of my experience and wisdom I want to share with you. So, human mankind mein the greatest teacher, which obviously I am not, the greatest teacher was known as Socrates. Socrates saab ne kaha hai, beta, agar aap mante hai ki aapko kuch nahi aata, if you don't know, if you accept that you know nothing in life, then you are the most intelligent person alive. Okay? So first you should know your drawbacks and accept, sir, we don't know anything. You have emptied your vessel. Aapne apne aap ko khali kar diya. Now you can pour this vessel. Now you can fill yourself with immense knowledge, immense medical science knowledge. Agree? So, a very famous quote, I know that I am intelligent because I know that I know nothing. So, is baat ko accept karna bahut zaruri hai. So, beta, today we will be starting. Jai Shri Ram. Great. Aniket ji, good occasion. Okay. So, jab hum medical science ki baate karenge, हम रिलीजियस बातों से दूर रहेंगे. ठीक है, रिलीजन इज आर पर्सनल अफेयर एंड कीप इट पर्सनल, तभी अच्छा लगता है. सो बेटा टुडे हाउ वी विल अप्रोच फार्माकोलॉजी. बेटा फार्मा हम कैसे पढ़ते हैं, अंडरस्टैंड दिस पार्ट. फार्माकोलॉजी बेटा वी डिस्कस्ड इन टू पार्ट्स. फर्स्ट विल बी जनरल फार्माकोलॉजी. जनरल फार्माकोलॉजी में बेटा वी विल डिस्कस ऑल द जनरल कंसेप्ट्स ऑफ फार्माकोलॉजी, लाइक सर व्हाट इज फार्माकोकाइनेटिक्स, व्हाट इज फार्माकोडायनेमिक्स, हाउ अ ड्रग इज मेड, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. रिमेंबर ऑल दीज टॉपिक्स ऑफ जनरल फार्माकोलॉजी आर एक्सक्लूसिव टू फार्माकोलॉजी. मीन्स ये टॉपिक आप किसी और सब्जेक्ट से रिलेट नहीं कर सकते. इट्स एन एक्सक्लूसिव टॉपिक ऑफ फार्माकोलॉजी विच वी विल बी स्टार्टिंग आउट टूडे. एग्री? आफ्टर वी विल बी फिनिश्ड विद जनरल फार्माकोलॉजी बेटा वी विल स्टार्ट विद सिस्टमिक फार्माकोलॉजी बेटा, इन विच वी विल डिस्कस वेरियस सिस्टम्स एंड दिस यू कैन को रिलेट विद अदर सब्जेक्ट्स ऑल्सो, लाइक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ब्लड, GIT, ऑटोकॉइड्स, एंडोक्राइन, एंटी माइक्रोबियल एंड लास्टली एंटी कैंसर ड्रग्स. सो दिस विल बी द अप्रोच ऑफ अवर लेक्चर इन systemic pharmacology. Understood this part? So the agenda beta for today's class will be general pharmacology.
तो सारे बच्चे अपने हथियार अपने वेपन्स उठाएंगे एंड योर वेपन इज योर पेन एंड पेन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन इट हैज इमेंस पावर टू चेंज द वर्ल्ड एग्री सो लेट्स स्टार्ट मेक अ हेडिंग बेटा एवरीवन जनरल फार्माकोलॉजी मेक अ हेडिंग जनरल फार्माकोलॉजी Now, beta, general pharmacology we will discuss in three parts. First part will be pharmacokinetics. Second part will be pharmacodynamics. And after we are done with pharmacodynamics, beta, we will discuss all the topics related to drugs. That दवाई बनती कैसे है हाउ अ ड्रग इज मेड हाउ इट इज टेस्टेड लाइक क्लिनिकल ट्रायल व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ड्रग व्हाट आर द डिफरेंट साइड इफेक्ट और एडवर्स ड्रग रिएक्शन एंड मेनी अदर टॉपिक्स रिलेटेड टू ड्रग्स ओके सो इन दीज थ्री पार्ट्स वी डिस्कस्ड जनरल फार्माकोलॉजी नाउ बेटा जस्ट फोकस ऑन द फर्स्ट पार्ट Pharmacokinetics. Okay. Now, beta. Thank you, Rekha Devi ji. Pharma is a very beautiful subject, very interesting subject. So, beta, pehle part pe focus kariye. Pharmacokinetic. So, it contains two word, pharma. Beta, pharma means drug. And kinetics. Kinetic energy, kisi ko yaad aa raha hai? Anyone remembers kinetic energy? Some movement. So, pharmacokinetic is a branch which deals with movement of the drug inside the body. It is the movement of the drug inside the body. How drug is moved inside the body. Agree? So, can we say when we take a drug orally, it gets absorbed, then it is excreted outside. So, can we say that in pharmacokinetics, The body is making a drug dance. Body जो है drug को dance करा रही है. Agree? So we call pharmacokinetics as what body does to drug. How the body is making a drug move, that is pharmacokinetics. Next point beta. Let's talk about pharmacodynamics. So again, pharma means drug. Dynamic means effect produced by the drug. Now just imagine a drug is moving inside the body. Finally, the drug will go and bind to its target. Let's say it binds to its receptor. Some change or effect will be produced in the body. That is pharmacodynamics. So can we say in pharmacokinetics? Yes, absolutely right, Dihora ji. Pharmacokinetic tells what body does to drug. Can we say pharmacodynamics? Kinetic says what body does to drug. But pharmacodynamics is a branch which tells us about what drug does to the body. What drug does to the body. I hope you have understood each and every line out here. Kisi ko koi problem? Kisi ko koi problem? Nahin. So beta, let's start with the first topic, a beautiful topic, very interesting, very conceptual topic. Let's everyone make a heading, pharmacokinetics. Let's start with pharmacokinetics. Aaj hum shuru karenge pharmacokinetics se. Sab notes banayenge. So I am making a heading, pharmacokinetics. Fine. Now, beta, just imagine you have taken a drug orally. Aapne drug khaya orally. Jab when you have taken a drug orally, can we say the drugs enter into stomach and small intestine? So this drug, after entering into stomach and small intestine, it crosses the cells of stomach and small intestine and it enters into the blood.
it enters into the blood. Fine. So this first movement of the drug of crossing the cells or cellular barrier, this movement is known as A. Can you tell me what A stands for? This first A stands for absorption of a drug. I will make you write the definition of absorption, but from this diagram, can we say absorption is how does a drug crosses the cells or crosses the cellular barrier? This is absorption. Very good. Now, when this drug comes into the blood, can we say it will reach to the heart? Because all the veins of GIT, they drain into portal vein, and portal vein goes to the liver. From liver, inferior vena cava is produced, that drains into heart. Now, once the drug reaches to the heart, can we say this heart will make the drug distribute to all organs? This drug will go to the all organs. All organs receive blood supply. So the second movement is known as distribution of the drug. Now, heart will make this drug distribute to all organs. Very good, G. Now, beta, this drug is a foreign substance for us. Agree? This drug is a foreign substance for us. So, what the body will try to do? Body will try to degrade this drug. Agree? So, there is an organ, let's say liver. Liver converts this drug into water-soluble form. And this process is known as M. Any student who can tell me, yes, Junaid ji has already written the answer. M stands for metabolism of a drug. Now, any student who can tell me the reason for it, beta, why we need to convert a drug into a water-soluble form? Because only water-soluble drug can be excreted out of the body. Removed out of the body, like in secretions like urine. Because urine is a watery secretion. And only a water-soluble drug can be removed out of the body. Yes, absolutely. So the fourth step of this movement is excretion. So beta, don't you think, can we say, this is how a drug can be moved? So movement is known as pharmacokinetic. In absorption, the drug is entering. In excretion, the drug is getting removed out of the body. So this is how a drug moves. Now, a very important question which is asked from you student. Pharmacokinetics, hence it is known as ADME study. What is another name of pharmacokinetic? It is ADME study. Now, which student will tell me ADME stands for? ADME stands for absorption, distribution, metabolism, and excretion. So, another name of pharmacokinetics is ADME study. I hope the concepts are crystal clear. Very good. Now, beta, I will take a things to a little bit higher level now. Very good. Now, beta, we will discuss absorption in detail. Then we will discuss distribution in detail. So all these parameters we will discuss one by one in great detail. But before that, just remember one point right now that will help you later on. Beta, when we will be discussing absorption of a drug, we will calculate one parameter. We will calculate one parameter and we will calculate BA. जब बेटा हम absorption पढ़ते हैं, तब हम एक चीज calculate करते हैं BA. Any student who can tell me the full form of BA? BA stands for bioavailability of a drug. That how much drug enters into the blood, that is bioavailability. Similarly, when we will discuss distribution, we will discuss and calculate one parameter known as VD.
डिस्ट्रीब्यूशन में हम क्या कैलकुलेट करते हैं, वीडी. एनी स्टूडेंट हु कैन टेल मी द फुल फॉर्म ऑफ वीडी? वीडी स्टैंड्स फॉर यस वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. एंड बेटा व्हेन वी विल डिस्कस मेटाबॉलिज्म एंड एक्सक्रीशन वी विल कैलकुलेट वन पैरामीटर नोन एज सीएल. एनीवन हु कैन टेल मी व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ सीएल? सीएल स्टैंड्स फॉर क्लियरेंस कैपेसिटी. क्लियरेंस कैपेसिटी मींस पावर ऑफ द बॉडी टू एलिमिनेट अ ड्रग. एग्रीड? वेरी गुड. कंसेप्ट क्लियर? कुछ मुश्किल नहीं. नाउ बेटा एमसीक्यू की बारी आ गई. आपने प्रॉफ एग्जाम में भी ऐसे ही लिखना है. मेक सिंपल डायग्राम्स लाइक दिस इन योर प्रॉफ एग्जाम एंड इट विल ऑल्सो सॉल्व योर एंट्रेंस एग्जाम क्वेश्चन. नाउ बेटा BA, VD and CL. Together these three molecules, BA, VD and CL, together they are known as primary pharmacokinetic parameters. इनको हम क्या बोलते हैं? Primary pharmacokinetic parameters. And with the help of these three pharmacokinetic parameters, beta we calculate other parameters in pharmacology. With the help of these three parameters, beta we calculate loading dose. बाद में पढ़ेंगे क्या होता है. We calculate maintenance dose. We also calculate half-life of a drug. तो इन तीनों पैरामीटर के बेसिस पे हम बाकी के सारे फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे. वो हम बाद में देखेंगे. क्या सबको बात समझ आई? वेरी गुड. लास्ट पॉइंट. नाउ बेटा देर इज अ वर्ड नोन एज एलिमिनेशन. एलिमिनेशन मींस रिमूवल ऑफ ड्रग. नाउ बेटा डोंट यू थिंक इफ यू वॉन्ट टू एलिमिनेट अ ड्रग फर्स्ट ड्रग मस्ट बी मेटाबोलाइज्ड इनटू वाटर सॉल्युबल फॉर्म एंड देन इट मस्ट बी एक्सक्रीटेड. नाउ रिमेंबर व्हेन वी कंबाइन metabolism and excretion, metabolism plus excretion together it is known as elimination of a drug. So metabolism plus excretion together it is known as elimination of a drug. Very good. So tell me, hands up करेंगे सारे. किस बच्चे को सब चीजें समझ आई? या कोई ऐसा बच्चा है जिसे एक भी पॉइंट अभी तक समझ नहीं आया? बेटा हैंड्स अप. एनी डाउट? बिकॉज आफ्टर दिस आई विल स्टार्ट विद फर्स्ट पार्ट एब्जॉर्प्शन ऑफ अ ड्रग. अच्छा पोको जी को समझ नहीं आया? पोको जी जो नहीं समझ आया डोंट वरी, आप मेरे से अभी यहां पे पूछ सकते हैं. तो बेटा लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट पैरामीटर एब्जॉर्प्शन. सारे के सारे बच्चे हेडिंग बनाएंगे absorption. Very good. Shabash. So this is how you should enjoy your every moment of life. Whether you are studying, whether with your friends, with your wife, होने वाली wife, with your girlfriend, with your ex, सबके साथ enjoy करनी है. पढ़ाई के time भी enjoy करना है, दूसरे time भी enjoy करना है ना? मजा तभी है. Good. चलो बेटा let's start everyone. Make a heading. सबके सब heading बनाएंगे. कौन सा parameter पढ़ेंगे सबसे पहले? एब्जॉर्प्शन. शाबाश. नाउ अगर बेटा आपको यह वाला डायग्राम याद है एब्जॉर्प्शन वाला जो मैंने आपको बताया, कैन वी से एब्जॉर्प्शन इज नथिंग सेल्यूलर बैरियर अ ड्रग हैज टू क्रॉस टू रीच इनटू ब्लड, दिस इज एब्जॉर्प्शन. सो लेट्स राइट बेटा व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ एब्जॉर्प्शन. एब्जॉर्प्शन इज cellular barriers a drug has to cross to reach. बेटा ब्लड के लिए हम एक दूसरा नाम यूज करेंगे, systemic circulation. systemic circulation मतलब ब्लड, वो ब्लड जो हार्ट तक पहुंचता है. अब एक बात बताओ बेटा, हार्ट तक आर्टरी पहुंचती है कि वेन पहुंचती है? विच ब्लड वेसल रीच टू द हार्ट? वेन्स. सिस्टमिक सर्कुलेशन हेयर वर्ड मीन्स वेन्स.
So how does a drug enter into veins and veins drain into heart? This is simply absorption. So now in absorption, we have to learn three things. In absorption, beta, we have to learn three things. First thing we have to learn is, sir, what are the different types of cellular barriers? कि एक ड्रग सेल्यूलर बैरियर कैसे क्रॉस करता है, पहले ये पढ़ना है। इफ वी अंडरस्टैंड व्हाट आर द डिफरेंट मेथड्स ऑफ क्रॉसिंग सेल्यूलर बैरियर, अकॉर्डिंग टू दैट मेथड वी कैन डिसाइड रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। फिर हम क्या डिसाइड कर सकते हैं, कौन से रूट से हमें ड्रग देना है। अगर हमें सेल्यूलर बैरियर समझ आ गए, and finally when the drug enters into systemic circulation we calculate bioavailability ki sir kitna drug finally blood mein pahuncha, finally how much amount of drug is entering into systemic circulation। So in absorption we learn three things, samajh aa gayi baat। Chale to pehla part kya padhenge hum absorption mein, how does a drug process cellular barrier। So let's make a heading, this one। So first heading is how to cross cellular barriers, ek cells ko kaise cross karaya jaye। Theek hai beta, theek hai। Now beta you all know, let's make a diagram of a cell, cell ko bada banate hain। बेटा यू ऑल नो इन ह्यूमन सेल वी हैव सेल मेम्ब्रेन, है ना, एंड दिस सेल मेम्ब्रेन इट इज मेड अप ऑफ, सेल मेम्ब्रेन मेनली किसकी बनी होती है सर, सेल मेम्ब्रेन मेनली बनी होती है फॉस्फोलिपिड्स की। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि सर यहां पे लिपिड्स वर्ड आ रहा है, मतलब ये फैटी मॉलिक्यूल है, फैट है ना। Now the first method of crossing a cellular barrier we will write is simple or passive diffusion। The first method of crossing a cell is simple or passive diffusion, do you agree? Very good, shabash। Abhi aate hain beta, भार्गव जी ने तो और आगे की बात कर दी, रिसेप्टर्स उसी पे भी आते हैं। नाउ सिंपल एंड पैसिव डिफ्यूजन इज द मोस्ट कॉमन मेथड एंड मोस्ट ऑफ द ड्रग्स दे क्रॉस सेल्स बाय विच प्रोसेस बेटा, मैक्सिमम ड्रग कैसे क्रॉस करते हैं सेल्स को, बाय सिंपल डिफ्यूजन। नाउ वी नो इन सिंपल डिफ्यूजन सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड, मतलब लिपिड की है। And we have learnt one thing in our 11th and 12th class chemistry mein, ki like dissolves like। Ek lipid soluble molecule can only dissolve in lipid media and water soluble molecule can only deposit in watery media। So can you tell me in simple or passive diffusion which kind of drug can cross the cell membrane? Which type of drug can cross a cell membrane? Remember, only lipid soluble drugs they can cross cell membrane, first point, hai na, lipid soluble, inko lipophilic bhi bolte। Now beta yahan pe ek word aa raha hai passive, passive ka matlab hota hai hum aise hi lete hue hain, energy nahi laga rahe। Active means energy, passive means no energy। So tell me, does this process require energy or ATP? No ATP is required। No ATP is required। Next point, sir, when you are not applying energy, let's say you are flowing in a river, आप एक नदी में तैर रहे हो, and you are not applying energy, can we say you will move along the flow of river? So hence
When there is no energy required, a drug moves along the concentration gradient. A drug moves along the concentration gradient. Fine. है ना? तो जैसे जहां पे लेके जा रहे हैं, जा रहे हैं. Concentration gradient means a drug will move from high concentration to low concentration. This is known as concentration gradient. I hope you have understood. So this is simple or passive diffusion where lipid soluble drugs can only cross cell membrane barrier. But beta, let me now confuse you. Let me increase your level of knowledge. Okay? Now, beta, just remember, if a drug is 100% lipid soluble, remember, lipid soluble drugs, they are also known as non-ionic drugs. They are also known as non-polar drugs. Now, my question is, beta, if a drug is 100% lipid soluble, will it cross cell membrane barrier by simple diffusion? Yes or no? Or yes. It cross. So can we say these drugs can be absorbed orally? So jab aap inko orally denge, ye absorb ho jayenge. Ab iske bilkul opposite pole pe aa jate hain. Let's say there is a drug which is 100% water soluble. So, can we write water-soluble drug as strong ionic drug? Lipid-soluble drugs are non-ionic. Water-soluble drugs are strong ionic. And can we write they are highly polar drug? Now, beta, I want to ask you one question. Will they cross cell membrane barrier? No, sir. They will not cross cell membrane barrier by simple diffusion. So my question is, does water soluble drug can be absorbed orally? They are not absorbed orally. They are not absorbed orally. Any example of highly water soluble drug or a strongly ionic drug? Yes, in our body also this molecule is present. Like example, heparin. Heparin hamari body ka सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग आयनिक ड्रग है, सबसे ज्यादा एसिडिक सब्सटेंस है. अरे वन एंटीबायोटिक यू विल राइट अमाइनोग्लाइकोसाइड. सो हेपेरिन, इज इट गिवन ओरली? नो. अमाइनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक, आर दे गिवन ओरली? ओके. नाउ बेटा वन पॉइंट, नेचर इज वेरी कॉम्प्लेक्स. नेचर इज नॉट वेरी सिंपल इनफ. नेचर कॉम्प्लेक्स है. इन अवर नेचर मोस्ट ऑफ द ड्रग्स दे आर नॉट 100% लिपिड सॉल्युबल, दे आर नॉट 100% वॉटर सॉल्युबल. मोस्ट ऑफ द ड्रग्स इन अवर नेचर दे लाई बिटवीन दिस रेंज. मोस्ट ऑफ द ड्रग्स इन द नेचर दे लाई बिटवीन दिस रेंज. कैन वी कॉल दीज ड्रग्स एज weak ionic drugs? Can we call these drugs as weak ionic drugs? Can we say weak ionic drugs are not non-ionic? They are not strong ionic. They are weak ionic drugs. So now the question arises, sir, whether this drug, weak ionic drug, will it cross cell membrane barrier or not? Kya ye drug सेल मेम्ब्रेन बैरियर क्रॉस करेगा के नहीं करेगा? यही क्वेश्चन अराइज होगा. नाउ डोंट यू थिंक इफ दिस वीक आयनिक ड्रग बिहेव्स एज लिपिड सॉल्युबल इट विल क्रॉस, बट इफ इट विल बिहेव एज वॉटर सॉल्युबल इट विल नॉट क्रॉस. एग्री? सो वेदर दिस वीक आयनिक ड्रग विल बिहेव एज अ लिपिड सॉल्युबल और वॉटर सॉल्युबल, वी कैलकुलेट दिस थिंग by a value known as pK value of a drug. We calculate this thing by a value known as
PK value of a drug. So one MCQ from all of you students. PK value is important for which kind of drug? What kind of drug? Non-ionic, strong ionic, or weak ionic drug? It is important for weak ionic drugs. ठीक है? तो बेटा, let's talk about PK value. Okay? PK value. Let's talk about PK value. Very important concept, many times asked. तो बेटा, I'll make you understand very simple. It's very simple concept. Let's write PK value. Fine. Now, beta, before writing the definition, let's understand what PK value is. Suppose, sir, this is a media. ये एक media है. And this media has a particular pH. इस media का अपना एक particular pH है. ठीक है? In this media, आपने क्या किया? एक drug add कर दिया. Weak ionic drug add कर दिया. When you added this drug in a media with a particular pH, what you saw, आपने इस pH वाले media में देखा that this drug gets converted 50% into water soluble form, that is ionic form, and 50% into lipid soluble form. तो ये जो weak ionic drug था, इस media में exactly 50% वाटर सॉल्यूबल या फिर आयनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, 50% नॉन आयनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, एग्जैक्टली 50-50. इफ इट गेट्स कन्वर्टेड एग्जैक्टली 50-50, देन दिस पीएच बिकम्स द पीके वैल्यू ऑफ अ ड्रग. तो ये पीएच ड्रग का पीके वैल्यू बन जाता है. एग्री? कीपिंग दिस थिंग इन माइंड, कैन वी राइट द डेफिनेशन ऑफ पीके वैल्यू? कैन वी राइट द डेफिनेशन? सो कैन वी से पीके वैल्यू इज दैट पीएच एट विच अ ड्रग बिकम्स 50% आयोनिक एंड 50% नॉन आयोनिक. Now this is a very very frequently asked question. ये बहुत ही frequently asked question है. आपके theory में भी आता है, prof exam में, और आपसे entrance exam में भी पूछा जाता है. PK value क्या है? वो pH जिस पे drug 50% और 50% ionic non-ionic में convert हो जाता है. I hope you have understood. Now how do we calculate PK value? PK value is calculated by one equation. Remember your 11th and 12th class by an equation known as Henderson Hasselbalch equation. हम कैसे कैलकुलेट करते हैं बेटा पीके वैल्यू? हेंडरसन हैजलबैक इक्वेशन से कैलकुलेट करते हैं. नाउ अकॉर्डिंग टू हेंडरसन हैजलबैक, हाउ डू वी कैलकुलेट पीके? इज इक्वल टू पीएच ऑफ मीडिया, पीएच ऑफ मीडिया, पीके ऑफ ड्रग, प्लस लॉग ऑफ आयनिक कंसेंट्रेशन ऑफ अ ड्रग अपॉन नॉन आयनिक कंसेंट्रेशन ऑफ अ ड्रग. आयनिक कंसेंट्रेशन, नॉन आयनिक कंसेंट्रेशन ऑफ अ ड्रग. आई होप यू हैव अंडरस्टूड. इजियर? अब बेटा जस्ट अप्लाई द लॉजिक आउट हियर. बेटा कैन यू टेल मी आयनिक कंसेंट्रेशन इज 50% एंड नॉन आयनिक कंसेंट्रेशन इज एग्जैक्टली 50%. कैन वी से दे विल कैंसल ईच अदर? एंड वेन दे विल कैंसल ईच अदर, लॉग वन विल कम. कैन यू टेल मी वॉट इज द वैल्यू ऑफ लॉग वन? कैन यू टेल मी वॉट इज द वैल्यू ऑफ लॉग वन? वी ऑल नो लॉग वन इज इक्वल टू जीरो. कैन वी से अगर आयनिक नॉन आयनिक कंसेंट्रेशन 50-50% हो जाएगी, पीएच विल बिकम इक्वल टू पीके. pH will become equal to pK. Now read the definition again. So it is that pH at which the drug becomes 50% ionic and 50% non-ionic. मजा आ रहा है? मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? समझ गए?
एवरीथिंग कैन बी लर्न बाय कंसेप्ट्स, हर चीज कंसेप्ट से लर्न की जा सकती है, कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है लाइफ में. ओके, वेरी फ्यू थिंग्स यू हैव टू क्रैप, मोस्ट ऑफ द थिंग्स यू कैन लर्न बाय कंसेप्ट्स. ओके, नाउ बेटा लेट मी मेक थिंग्स अ लिटिल बिट मोर कॉम्प्लिकेटेड. Now, which student will tell me change of pH by 1, media pH by 1 changes ionic or non-ionic concentration of a drug by 10%? Let's see, कौन कौन से बच्चे इंजीनियर बनना चाहते थे, मैथ्स में बड़ा इंटरेस्ट था उनको, पर उनके बायो में ज्यादा मार्क्स आ गए इसीलिए डॉक्टर बन गए. तो यहाँ पे अपना इंजीनियर जगाइए और अपनी मैथ्स लगाइए. सर ये 10% कहाँ से आया? मतलब अगर हम पीएच एक से ज्यादा या कम कर दे मीडिया का तो कंसेंट्रेशन 10% से चेंज होती है. यस एब्सोल्युटली वाइज, बिकॉज log 10 is equal to 1, है ना. अगर हमने pH को 1 से चेंज किया तो कंसेंट्रेशन 10% हो जाएगी. pH को 2 से चेंज किया तो कंसेंट्रेशन बहुत ज्यादा चेंज हो जाएगी. गुड गुड गुड, दैट इज वाई. तो बेटा अगर आप कोई बात नहीं भी समझ आई रट लो, कोई बात नहीं, नहीं अच्छी थी मैथ्स कोई बात नहीं. तो पीएच 1 लॉग 10, ठीक है. नाउ लेट मी मेक थिंग्स मोर कॉम्प्लिकेटेड फॉर यू. लेट मी टेक एन एग्जाम्पल फॉर यू, अ ब्यूटिफुल एग्जाम्पल. लेट से देर इज अ ड्रग नोन एज एस्पिरिन. तो मैं एक ड्रग लेता हूं एस्पिरिन, एंड इफ आई से the pk value of aspirin is 3.5, what does it mean? It means if I put aspirin in a media of 3.5, 50% ionic and 50% non-ionic concentration will be produced. Agreed? And similarly, this is an MCQ. What is the pk value of aspirin? Aapse pucha jata hai. Similarly, let's say if I'll write a drug morphine. Morphine has a pk value of 8.5. What does it mean? If I put morphine in a media of 8.5, it will become 50-50%. I hope it's simple and easy. Now, beta, recall your 11th and 12th class. Aap sab bachcho ne ek pH scale padha hai. Sab bachcho ne ek pH scale padha tha. Jo 0 se 14 tak hota tha pH scale. And 7 is neutral. 7 is neutral. Can we say on this pH scale where aspirin comes? Can we say on this pH scale aspirin is somewhat out here? This is where aspirin is. 3.5. Hai na? So can you tell me aspirin itself is a acidic drug or basic drug? Aspirin itself is a acidic drug or a basic drug? Yes, aspirin itself is a acidic drug. That is why I write a molecule word pKa. Agree? And similarly, can we say morphine is somewhat out here? So morphine itself is a basic drug. I will write a word pKb. Sabko baat samajh aa gayi, hai na? So at this concentration, the aspirin is 50-50%. We all know 50% ionic, 50% non-ionic. Here morphine is 50% ionic, 50% non-ionic. Agreed? Now beta, you have to remember one rule. Can we say aspirin is a weak acidic drug? And morphine is a weak basic drug? ठीक है. नाउ बेटा जस्ट इमेजिन, बिकॉज यू आर बिकमिंग डॉक्टर्स, यू हैव टेकन
एस्पिरिन ओरली, आपने एस्पिरिन ओरली खाया, एस्पिरिन एंटर्ड इनटू योर स्टमक एंड इंटेस्टाइन, एस्पिरिन स्टमक में आया और इंटेस्टाइन में आया, क्या एस्पिरिन को हर बार 3.5 का पीएच मिलेगा? विल दिस एस्पिरिन विल गेट एवरी टाइम पीएच ऑफ 3.5? द आंसर इज नो, स्टमक पीएच इज हाईली एसिडिक बिकॉज ऑफ एचसीएल, एंड इंटेस्टाइन पीएच इज बेसिक 8-9 बिकॉज ऑफ बाइकार्बोनेट आयन, स्टमक इज बिकॉज ऑफ एचसीएल आयन. तो व्हेन वी टेक दिस ड्रग वी विल नेवर एनकाउंटर सेम 3.5 और 8.5 पीएच. तो डोंट यू थिंक हर बार मीडिया का पीएच बदलता रहता है? तो वन क्वेश्चन अराइजेस, सर व्हेन द मीडिया पीएच चेंजेस what will happen to this drug? Will this drug will become more lipid soluble or more water soluble? So you have to remember one rule. आप सब बच्चों को एक रूल याद रखना है, ठीक है? आप सब बच्चों को एक रूल याद रखना है, और ये रूल बहुत सिंपल सा है. रूल इज, सर इफ यू पुट एन एसिडिक ड्रग इन अ मीडिया विच इज इवन मोर एसिडिक टू इट, अगर आप एक एसिडिक ड्रग को उससे भी ज्यादा एसिडिक मीडिया में डालोगे, द ड्रग बिकम्स मोर ऑफ लिपिड सॉल्युबल. ड्रग ज्यादा किस में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा? लिपिड सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा. सिमिलरली इफ यू पुट अ बेसिक ड्रग इन अ मीडिया विच इज इवन मोर बेसिक टू इट, अगर एक मीडिया और भी ज्यादा बेसिक है, उससे भी ज्यादा बेसिक है, द ड्रग विल गेट कन्वर्टेड प्रीडोमिनेंट इनटू लिपिड सॉल्युबल फॉर्म. बट इफ यू चेंज द मीडिया, इफ यू पुट एसिडिक ड्रग इन अ बेसिक मीडिया एंड बेसिक ड्रग इन एसिडिक मीडिया, कैन वी से एसिड एंड बेस दे फॉर्म आयनिक बॉन्ड्स, द ड्रग विल बिकम वॉटर सॉल्युबल और आयनिक. The drug will become water soluble. क्या हम ये बात याद रख सकते हैं? सिंपल है. What is the importance of this concept in our patient? I will tell you. Agreed? So first write this point for your theory exam, that acidic drugs, weak acidic drug they become more of lipid soluble or non-ionic. In which media? Acidic media. And they become water soluble or ionic in opposite media or basic media. Can we write like this? Similarly, we will write weak basic drug. Weak basic drugs, they become more of lipid soluble or non-ionic in basic media, and they become more of water soluble or ionic in acidic media. ये बात हम कैसे याद रख सकते हैं? Very simple. Remember, in same media, the drug becomes more lipid soluble. In same media, the drug becomes more lipid soluble. ठीक है? Or more non-ionic. Can we remember this point? Now I want to ask you one question. Let's see the intelligent students out here. Sir, why I have not written strong acidic drug or strong basic drug? हमने strong acid और strong base word क्यों नहीं use किया? Anyone? Why I have written a word weak acidic or weak basic? Why I am not writing strongly acidic drug or strongly basic drug? Anyone? Why I am using a word weak acidic and weak basic? Why I am not using strong acid and strong basic? Anyone? Because
if a drug is 100% water soluble or strongly, हमने पढ़ा 100% water soluble drug, they will always remain ionic. Strong acidic or strong basic drug, they are not influenced by pH. सर ये हमेशा ही water soluble रहते हैं. They always remain water soluble. They always remain ionic, whatever the pH of media is. है ना, बिल्कुल सही बात आशीर्वाद नायक. यू हैव एब्सोल्युटली, यू ऑल आर एब्सोल्युटली करेक्ट. सो रिमेंबर द लिपिड सॉल्युबिलिटी और वॉटर सॉल्युबिलिटी चेंजेस विद पीएच ऑफ मीडिया ओनली इन केसेस ऑफ वीक आयनिक ड्रग. दैट इज वाई इन वीक आयनिक ड्रग वी कैलकुलेट पीके वैल्यू. दैट इज वाई वी कैलकुलेट पीके वैल्यू. ठीक है, बिल्कुल सही बात. चलो, I'll ask you one question now. Let's make a little, थोड़ी मैथ्स पढ़े, मैथ्स पढ़े, थोड़ी मैथ्स पढ़ते हैं बेटा. एस्पिरिन से ही मैथ्स पढ़ते हैं. ठीक है, चलो. I'll want to ask you one question. Let's see which student will tell me. What is the importance of this PK value in our patient? Let's say बेटा, this is Chama. आपने एस्पिरिन खाया, एस्पिरिन एंटर्ड इनटू स्टमक, एंड वी ऑल नो एस्पिरिन हैज अ पीके वैल्यू ऑफ 3.5. पर बेटा हमारे स्टमक में एचसीएल होता है और एचसीएल पीएच ऑफ मीडिया कितना कर देता है, 0 to 1, एंड दिस इज स्टमक सेल. ये स्टमक के सेल्स हैं. ठीक है, दिस इज स्टमक सेल. बेटा वन क्वेश्चन आई वॉन्ट टू आस्क यू. Can you tell me, inside the stomach, aspirin, which is an acidic drug, in a more acidic media, gets converted into ionic form or non-ionic form? Aspirin stomach ke andar lipid soluble, matlab non-ionic hota hai, ya water soluble form mein convert ho jata hai ionic? What is your answer? Acidic drug in more acidic media. Yes. Aspirin inside the stomach cell behaves non-ionic. It behaves non-ionic. Bilkul sahi baat. Now tell me which drug crosses cell membrane, ionic or non-ionic? Which drug crosses cell membrane, ionic or non-ionic? Kaun sa drug cell membrane cross karta hai? Non-ionic. Because non-ionic is lipid soluble. Hence, aspirin enters into stomach cell because it is lipid soluble or non-ionic inside the stomach cell. That is why it enters into stomach cell. Now, sir, what is the pH of, what is the pH inside the stomach cell? Sir, stomach cell ke andar jo pH hota hai, wo hota hai jitna hamare blood ka pH hota hai, 7.4. Hamare blood ka bhi 7.4 hota hai. स्टमक के सेल के अंदर भी पीएच जो होता है 7.4. नाउ बेटा हु विल टेल मी, एस्पिरिन हैज अ पीके वैल्यू ऑफ 3.5. इट्स एन एसिडिक ड्रग इन अ बेसिक मीडिया. इट्स एन एसिडिक ड्रग इन अ बेसिक मीडिया. मेरा आपसे एक सवाल, क्या अब ये एस्पिरिन स्टमक के सेल्स को क्रॉस कर पाएगा? क्योंकि स्टमक के सेल के अंदर एसिडिक ड्रग एस्पिरिन जो है वो एक बेसिक मीडिया में है. बेसिक मीडिया में ड्रग क्या बन जाता है बेटा, नॉ, क्या बन जाता है, आयनिक के नॉन आयनिक, आयनिक. यहां पे एस्पिरिन क्या बन गया, आयनिक. तो क्या एस्पिरिन स्टमक के सेल्स को क्रॉस करके ब्लड में आ पाएगा? नो, इट विल नॉट कम इन टू द ब्लड. Can we say aspirin will become ionized and gets trapped inside the stomach cell? So can we say in one word that aspirin, it shows ion trapping. Word samajh aa raha hai? Ion trapping inside the stomach cell. So aspirin shows ion trapping
इनसाइड द स्टमक सेल्स, वेरी कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन, है ना. नाउ व्हाट विल हैपन, इनसाइड द स्टमक सेल्स एस्पिरिन विल डैमेज दिस स्टमक सेल. अगर बहुत ज्यादा एक्यूमुलेट होगा इट विल डैमेज स्टमक सेल. हेंस व्हाट इज द साइड इफेक्ट ऑफ एस्पिरिन, एस्पिरिन कॉजेस गैस्ट्रिक अल्सर्स. एस्पिरिन बेटा क्या करता है, गैस्ट्रिक अल्सर्स. सो दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ पीके वैल्यू इन आवर पेशेंट, दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ पीके वैल्यू इन आवर पेशेंट. अनदर इंपॉर्टेंस ऑफ पीके वैल्यू इन आवर पेशेंट, ठीक है, समझ आ गई सबको. अनदर इंपॉर्टेंस आई वॉन्ट टू टेल यू, नाउ लेट्स सी हु विल आंसर. एंटेसिड्स, आपने एंटेसिड्स वर्ड सुना है, इनो काम करे 5 सेकंड में. एंटेसिड्स क्या होते हैं, एंटेसिड्स दे आर बेसिक ड्रग, दे रिड्यूस एसिडिटी ऑफ स्टमक, ठीक है, ठीक है. नाउ विच स्टूडेंट विल टेल मी, एंटेसिड्स दे रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ, दे विल रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ विच ड्रग्स फ्रॉम स्टमक, दे रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ विच ड्रग्स फ्रॉम स्टमक. आई वॉन्ट टू गिव यू ऑप्शन, पहला फर्स्ट ऑप्शन एसिडिक ड्रग्स, सेकेंड ऑप्शन बेसिक ड्रग्स. कौन से ड्रग आपको लगता है स्टमक से एब्जॉर्ब होते होंगे ज्यादा, वट इज द आंसर. आई एम गिविंग यू टू ऑप्शन, विच ड्रग बिकम्स लिपिड सॉल्यूबल इन साइड द स्टमक एंड गेट्स एब्जॉर्ब. यस द आंसर इज एसिडिक. शाबाश, दिस इज अगेन एन एमसीक्यू, ये दूसरा एमसीक्यू है ना. तो जब आप पूरी फार्मा पढ़ते हैं, सिस्टमिक फार्मा पढ़ते हैं, इन एवरी चैप्टर यू विल फाइंड अ वर्ड, एंटासिड्स रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ डाइजॉक्सिन, एंटासिड्स रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ एस्पिरिन, एंटासिड्स रिड्यूस द एब्जॉर्प्शन ऑफ फेनिटॉइन. लेटर ऑन आई विल गिव यू द लिस्ट ऑफ एसिडिक ड्रग्स, बट क्या हमें बात समझ आई, ठीक है, समझ आई बात. अच्छा अब बेटा लेट मी मेक थिंग्स अ लिटिल बिट मोर कॉम्प्लिकेटेड टू यू, मोर कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है, और कॉम्प्लिकेट करते हैं. थर्ड पॉइंट, लेट्स सी विच स्टूडेंट विल आंसर इट. सर वी ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट इन स्टमक पीएच इज अराउंड 0 to 1 एंड इन इंटेस्टाइन द पीएच इज 8 to 9. नाउ विच स्टूडेंट विल टेल मी, बेसिक ड्रग्स दे गेट मेनली एब्जॉर्ब फ्रॉम, देयर मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन अकर्स फ्रॉम स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन. बेसिक ड्रग्स कहां से एब्जॉर्ब होते हैं, स्टमक से कि स्मॉल इंटेस्टाइन से. द आंसर इज स्मॉल इंटेस्टाइन, वेरी लेस फ्रॉम स्टमक. और अगर स्मॉल इंटेस्टाइन में भी कोई आपसे पूछे तो यू विल गो बाय द आंसर डियोडेनम, ठीक है. नेक्स्ट सवाल, यहां पे आपको घुमाया जाएगा, लेट्स सी विथ हु विल आंसर. एसिडिक ड्रग्स दे मेनली गेट एब्जॉर्ब्ड फ्रॉम, व्हाट इज द आंसर, स्मॉल इंटेस्टाइन के स्टमक. एसिडिक ड्रग्स ज्यादा कहां से एब्जॉर्ब होते हैं, स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन. व्हाट इज योर आंसर, ज्यादा कहां से एब्जॉर्ब होंगे, हु विल आंसर. अगेन बेटा द आंसर इज स्टिल स्मॉल इंटेस्टाइन. व्हाई, बिकॉज यहां पे पीएच इज नॉट द मेन फैक्टर. रिमेंबर स्टमक तो छोटा सा है, इंटेस्टाइन इज सो बिग एंड इट कंटेन्स ब्रश बॉर्डर एपिथेलियल सेल्स. कैन यू टेल मी व्हाई स्मॉल इंटेस्टाइन, बिकॉज स्मॉल इंटेस्टाइन हैज ग्रेटर सरफेस एरिया. यार इंटेस्टाइन इतना बड़ा है, स्टमक इतना सा है, तो ज्यादा ड्रग कहां से एब्जॉर्ब होगा, इट इज ऑलवेज ग्रेटर सरफेस एरिया विच प्रीडोमिनेट्स. सो कैन यू टेल मी इन वन वर्ड, ऑल ड्रग्स वेदर दे आर एसिडिक वेदर दे आर बेसिक
All drugs are absorbed from small intestine. But beta, if I'll ask you this question in a twisted way, pH is also a factor, but greater surface area predominates. Surface area is the main factor which will decide the absorption of a drug. Stomach itta sa, intestine itta bada hai, hai na? pH matter karta hai, par stomach se jyada small intestine. Ab beta, mera aapse ek sawal, Arsan ji ne bada achcha sawal pucha hai, विशाल डोरा जी ने भी बड़ा अच्छा सवाल पूछा है. मीडियम बेटा नहीं है, बट रिमेंबर, इन एनी मीडिया क्या ड्रग 100% लिपिड सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट होगा? नहीं. 90% लेट्स से स्टमक में लिपिड सॉल्युबल है, बट 10% ड्रग इंटेस्टाइन में भी तो लिपिड सॉल्युबल होगा. यस, वी नो दैट एसिडिक ड्रग इन स्मॉल इंटेस्टाइन विल मेनली बी आयनिक. बिल्कुल ठीक बात, पर थोड़ा सा तो नॉन आयनिक भी होगा, थोड़ा सा नॉन आयनिक भी तो होगा, वो नॉन आयनिक एब्जॉर्ब हो जाएगा स्टमक में. इन स्टमक द ड्रग रिमेन्स फॉर वेरी शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम. इन इंटेस्टाइन द ड्रग रिमेन्स फॉर वेरी लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ टाइम. ओके, नाउ बेटा आई वॉन्ट टू आस्क यू द क्वेश्चन इन अ ट्विस्टेड वे. ठीक है, ट्विस्टेड वे. विच इज द मेन फैक्टर which decides the absorption of drug? Is it pH or it is surface area? What is the main factor that decides the absorption of a drug? Surface area or pH? What is your answer now? It is always surface area. It is always surface area. Now, beta, I'll ask you another question in a twisted way. Let's see who will answer it. Which drug in greater percentage are absorbed from stomach? कौन से drug ज्यादा percentage में stomach से absorb होते हैं? Acidic drug or basic drug? Which drug in greater proportion or greater percentage are absorbed from stomach is always acidic drugs. Acidic. Acidic drugs stomach se zyada absorb hote hain. Agar aap in arrow ko dekhiye, arrow ka matlab in arrow ko dekhiye, acidic drugs, let's say 20% aspirin gets absorbed from stomach, 80% aspirin gets absorbed from intestine. Acidic drug. Morphine, only 2% morphine gets absorbed from stomach, 98% morphine gets absorbed from small intestine. तो बेटा ये बातें हमें समझनी है, लिखना बस इतना सा ही है. ठीक है, चलो अब थोड़ी सी मैथ्स करते हैं. ठीक है, चलो मैथ्स करते हैं. मैथ्स टाइम. लेट्स सी हु विल आंसर. आई एम यूजिंग अगेन एस्पिरिन ही यूज करते हैं. आज हम एस्पिरिन का हाथ नहीं छोड़ेंगे. We know that aspirin has a pK value of 3.5. ठीक है? Now, I have put this aspirin in a media. Let's say pH जो है media का, that is 3.5. Can you tell me how much aspirin will be ionic and how much aspirin will be non-ionic? कितना aspirin ionic होगा और कितना aspirin non-ionic होगा? Who will tell me the answer? Yes, in this pH, it will be 50%, 50%. Absolutely fine. Bilkul theek. Now I have reduced the pH of this media by 1. 1 se maine kam kar diya. pH jo hai kitne se minus kar diya? Minus 1 kar diya. Now, let's see which mathematician out here can tell me the correct answer. My hint to you student is, think about Henderson-Hasselbalch equation. Henderson-Hasselbalch equation ko socho. Batao, jab aap aspirin ko 2.5 wale media mein daloge, nahi. Kumar ji, Satyaban ji, dubara socho. I'll give you the correct answer. Bas first tell me,
ड्रग विल बी मोर आयनिक और नॉन आयनिक? ड्रग ज्यादा आयनिक होगा कि नॉन आयनिक? सर नॉन आयनिक ज्यादा होगा क्योंकि एसिडिक ड्रग एसिडिक मीडिया में. आई एम गिविंग यू द आंसर, लेट सी हु विल टेल मी द करेक्ट आंसर, व्हाई इज इट सो. चलो एक से और कम कर देते हैं पीएच, पीएच 1.5, 1%, 99%, और एक से पीएच कम कर देते हैं 0.5. नाउ टेल मी बेटा ऐसा पैटर्न क्यों है? कुमार जी आप ही बताओगे, कुमार जी आप ही बताओगे, बताओ ऐसा क्यों हो रहा है? जस्ट माय हिंट टू यू स्टूडेंट इज हेंडरसन हेजलबैक इक्वेशन. क्या बता सकते हो ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से ऐसे कंसंट्रेशन हो रही है? द प्रॉपर्टी इज log 10. log का मतलब एक्सपोनेंशियली कम होना और एक्सपोनेंशियली ज्यादा होना. चेंज इन पीएच ऑफ 1 चेंजेस आयनाइजेशन बाय 10%. आपको लिखवाया था पहले, चेंज इन पीएच ऑफ मीडिया बाय 1 चेंजेस आयनाइजेशन बाय 10%. बेटा ये मैथमेटिक्स है, थोड़ा मेरा मन कर रहा था आपसे मैथ्स पढ़ने का, दैट इज व्हाई आई हैव रिटन दिस फॉर यू. थोड़ा सा मेरा मन कर रहा था मैथ्स पढ़ने का, ठीक है, ताकि आपको चीजें समझ आ जाए. तो log 10 में चीजें जो होती है एक्सपोनेंशियली चेंज होती है, ठीक है, अंडरस्टूड, डन. सो कैन यू टेल मी व्हाट वाज द फर्स्ट मेथड ऑफ क्रॉसिंग सेल्यूलर बैरियर? सिंपल और पैसिव डिफ्यूजन? नेक्स्ट पॉइंट, इसीलिए कुमार बेटा सत्यवान जी मैंने पूरा आंसर आपको नहीं दिया ताकि आप अपना भी दिमाग लगाएं और समझ जाएं कि ऐसा क्यों होता है. बेटा यही तो वैल्यू है लॉग की. यदवेंद्र जी, लॉग फंक्शंस इन दिस मैनर ओनली. अब लॉग कहां से आया वो तो अलग ही कहानी हो जाएगी. लॉग में चीजें ऐसे ही काम करती है, ठीक है, लॉग में चीजें ऐसे ही काम करती हैं, ठीक है, इसके लिए लॉग पढ़ना, ठीक है, नहीं समझ आया रट लो कोई बात नहीं. सो लेट्स टॉक अबाउट अदर मेथड्स ऑफ क्रॉसिंग सेल्यूलर बैरियर. तो पहला मेथड बेटा हमने पढ़ लिया सिंपल एंड पैसिव डिफ्यूजन. नाउ लेट्स टॉक अबाउट अदर मेथड्स ऑफ क्रॉसिंग सेल्यूलर बैरियर. सेकेंड मेथड आफ्टर सिंपल और पैसिव डिफ्यूजन, द सेकेंड मेथड वी विल राइट इज एक्वस डिफ्यूजन. सेकेंड मेथड इज एक्वस डिफ्यूजन. नाउ बेटा वी नो दिस इज अ सेल मेम्ब्रेन एंड सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड. इन एक्वस डिफ्यूजन वॉटर सॉल्युबल ड्रग कैन क्रॉस और आयनिक ड्रग्स दे कैन क्रॉस सेल. एक्वस मीन्स वॉटर सॉल्युबल, डिफ्यूजन मीन्स नो एटीपी इज रिक्वायर्ड, पैसिव प्रोसेस. ओके नाउ बेटा वन क्वेश्चन कम्स, क्या सर एक वॉटर सॉल्युबल ड्रग क्रॉस कर सकता है सेल मेम्ब्रेन को? नहीं कर सकता. तो हमने क्या किया, यहां पे एक पोर बना दिया और इस पोर का नाम दे दिया एक्वापोरिन. इस पोर का नाम दे दिया एक्वापोरिन एंड नाउ दिस ड्रग कैन एंटर इनटू द सेल. समझ गए? फाइन. थर्ड मेथड, तो एनी ड्रग विच कैन क्रॉस, एग्जाम्पल ऑफ सच ड्रग लिखेंगे लिथियम. लिथियम Li प्लस होता है ना, हाईली वॉटर सॉल्यूबल मॉलिक्यूल लिथियम. थर्ड लिखेंगे फिल्टरेशन. थर्ड मेथड बेटा लिखेंगे फिल्टरेशन, ठीक है. फिल्ट्रेशन समझते हैं, अ ड्रग पासिस थ्रू पैरासेल्यूलर स्पेसेस. अ ड्रग पासिस थ्रू पैरासेल्यूलर स्पेसेस. नाउ सपोज दिस इज अ ड्रग,
दिस इज वन सेल, सर बेटा दिस इज अनदर सेल, इन दोनों सेल के बीच में स्पेस है, सो हेयर अ ड्रग पासेस थ्रू पैरासेल्युलर स्पेसेस. आई होप यू हैव अंडरस्टूड. ओके आर्सन जी, आपका काम है अब्राहा को समझाना. कोई बात नहीं, अब्राहा मैं आपको दोबारा समझा दू क्लास के बाद, अलग से मैं आपको लॉग समझा दू. ठीक है, सो हेयर द ड्रग पासिस थ्रू पैरासेल्युलर स्पेसेस. अगेन फिल्ट्रेशन एग्जाम्पल, कैन यू टेल मी ऐसे कौन से ऑर्गन्स होते हैं जहां पे सेल्स के बीच में बहुत ज्यादा स्पेस होता है. कैन यू टेल मी सर्टेन ऑर्गन्स वेयर सेल्स हैव लॉट ऑफ स्पेस इन बिटवीन. कैन यू टेल मी, लाइक इन नेफ्रॉन, किडनी. किडनी में क्या होता है, जीएफ. जीएफ का मतलब गर्लफ्रेंड नहीं है, जीएफ का मतलब क्या है, गर्लफ्रेंड भूल जाओ थोड़ी देर के लिए. ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, बिकॉज ग्लोमेरुलर कैपिलरीज दे कंटेन लॉट ऑफ स्पेसेस इन बिटवीन, लॉट ऑफ स्पेसेस इन बिटवीन. एग्री. सेकेंड पॉइंट वी विल राइट, दिस इज एन एमसीक्यू, यू विल राइट सबक्यूटेनियस इंजेक्शन. लेट्स से वन ड्रग इंसुलिन. नाउ बेटा अंडरस्टैंड, व्हेन वी गिव सबक्यूटेनियस इंजेक्शन ऑफ इंसुलिन, वी हैव स्मॉल स्मॉल कैपिलरीज इन स्किन. रिकॉल फिजियोलॉजी बेटा, कैपिलरीज आर मेड अप ऑफ ओनली एंड ओनली एंडोथेलियल सेल्स. कैपिलरीज में बाहर मसल्स नहीं होती. सो व्हेन यू गिव इंसुलिन इनटू सबक्यूटेनियस टिश्यू, इट एंटर्स इनटू द ब्लड थ्रू स्पेसेस बिटवीन एंडोथेलियल सेल्स. सो सबक्यूटेनियस इंसुलिन इंजेक्शन कम्स इनटू द ब्लड थ्रू फिल्टरेशन. एमसीक्यू, वेरी कॉमनली आस्क एमसीक्यू. अंडरस्टूड. नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट वी विल राइट एंडोसाइटोसिस, विच इज ऑल्सो नोन एज पीनोसाइटोसिस. दिस प्रोसेस इज ऑल्सो नोन एज सेल ड्रिंकिंग. क्या बोलते हैं, सेल ड्रिंक कर रहा है. नाउ जस्ट इमेजिन देर इज अ वेरी लार्ज प्रोटीन, एक बहुत ही लार्ज प्रोटीन है, बहुत ही बड़ा मॉलिक्यूल है. क्या ये बड़ा सा मॉलिक्यूल सेल्स को क्रॉस कर सकता है, इतना बड़ा मॉलिक्यूल? यस इट कैन क्रॉस सर्टेन लार्ज प्रोटीन्स. बहुत ही कम ऐसे प्रोटीन्स होते हैं, दे कैन डू. सो रिमेंबर व्हाट विल हैपन, द सेल मेम्ब्रेन विल चेंज इट्स कैरेक्टरिस्टिक एंड दिस मॉलिक्यूल विल एंटर इनटू द सेल. दिस इज नोन एज सेल ड्रिंकिंग. एनी एग्जाम्पल ऑफ अ ड्रग विच कैन बी एब्सॉर्ब्ड बाय एंडोसाइटोसिस? यस बॉटुलिनम टॉक्सिन. बॉटुलिनम टॉक्सिन व्हेन टेकन ओरली इट कैन बी एब्सॉर्ब्ड बाय विच प्रोसेस? इट कैन बी एब्सॉर्ब्ड ओरली बाय अ प्रोसेस नोन एज एंडोसाइटोसिस. Yes, B12 also. Vitamin B12, again a very big molecule, gets absorbed with the help of endocytosis. Okay, next and the last process is active transport. Beta, last method hai, active transport. I'm really sorry, please write. You will write Carrier-mediated transport. Beta, carrier-mediated transport, it occurs with the help of transporters. It occurs with the help of
ट्रांसपोर्टर्स। नाउ इट इज ऑफ टू टाइप, कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट। इट इज फर्स्ट टाइप इज फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है। एंड सेकेंड वन इज एक्टिव ट्रांसपोर्ट। नाउ हाउ वी कैन रिमेंबर दिस, आई विल टेल यू, वेरी सिंपल वे टू रिमेंबर, एक डायग्राम बनाते याद हो जाएगा। यस बेटा आर्सन जी, वी यूज बोटोक्स फॉर एकलेसिया कार्डिया विच वी विल डिस्कस इन ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। नाउ बेटा व्हाट हैपन्स इन फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। सपोज बेटा दिस इज अ सेल एंड दिस सेल कंटेन्स अ ट्रांसपोर्टर, इट कंटेन्स अ ट्रांसपोर्टर, सो इट विल टेक दिस ड्रग एंड दिस ड्रग विल एंटर इन टू द सेल विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टर। नाउ व्हाट हैपन्स इन एक्टिव ट्रांसपोर्ट, आई विल कॉपी दिस एंड आई विल मेक एग्जैक्टली सेम डायग्राम, आई विल मेक एग्जैक्टली सेम डायग्राम हेयर, ठीक है। एग्जैक्टली सेम डायग्राम बनाते हैं हम यहां पे। तो एक ट्रांसपोर्टर है और यहां से ड्रग अंदर जा रहा है, सेम डायग्राम। नाउ आई विल जस्ट राइट वन एडिशनल थिंग, इन दिस एक्टिव ट्रांसपोर्ट आई विल अटैच वन एंजाइम, एटीपीएज एंजाइम। यहां पे मैंने क्या अटैच कर दिया, एटीपीएज एंजाइम अटैच कर दिया, ठीक है। आई हैव अटैच एटीपीएज एंजाइम। नाउ कैन यू टेल मी द डिफरेंस बिटवीन फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन एंड एक्टिव ट्रांसपोर्ट? हु विल टेल मी द रीजन, विच कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट डज नॉट रिक्वायर एटीपी एंड विच रिक्वायर्स एटीपी? सो रिमेंबर, कहीं भी वर्ड आ जाता है डिफ्यूजन, डिफ्यूजन मतलब नो एटीपी इज रिक्वायर्ड, नो एनर्जी इज रिक्वायर्ड। फैसिलिटेटेड मीन्स किसी की मदद से, फैसिलिटेटेड मीन्स विद द हेल्प ऑफ समथिंग, दैट इज ट्रांसपोर्ट। इन एक्टिव ट्रांसपोर्ट एटीपी इज रिक्वायर्ड। तो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन एंड एक्टिव ट्रांसपोर्ट। नाउ रिमेंबर दैट स्टोरी व्हाट आई हैव टोल्ड यू, यू वेंट टू लक्षद्वीप, आप लक्षद्वीप चले गए, बिकॉज मालदीव्स नाउ डेज वी डोंट लाइक इट, एंड यू आर फ्लोइंग इन अ रिवर। When you are not applying any energy, no ATP is required, can we say you will move along the flow of river? So a drug moves along the concentration gradient. That means a drug will move from high to low concentration. This is known as concentration gradient. Fine. But when you are applying lot of energy, like Michael Phelps, 21 gold medal in swimming, when you are applying energy, you can move against the flow of river also. So here the drug can move against the concentration gradient. Against the concentration gradient means a drug can move from low concentration to high concentration. Have you understood this point? If you are applying energy, you can make a drug move towards high concentration. This is the difference between facilitated diffusion and active transport. Understood? Any drug which is absorbed by facilitated diffusion, drug name is 5, F word is coming, F word is coming, right? Fluorouracil. Fluorouracil is some anti-cancer drug. When given, it gets absorbed through facilitated diffusion. Active transport, you can write levodopa. Levodopa कहीं पढ़ा था? Methyl dopa. There are certain dopamine transporters in our GIT.
which are active transport, and they absorb levodopa, which is an oral drug given for Parkinson's disease, is absorbed from GIT by active transport. Understood this point? है ना, लिवोडोपा है ना, पढ़ा था हमने कहीं ना कहीं हमने पढ़ा भी था. Examples of certain transporters which follow facilitated diffusion. Answer is GLUT receptors. Can you tell me what is GLUT? GLUT, not gluttony, it is GLUT. GLUT or GLUT. It is an example of facilitated transportation. And can we write here one transporter? Sodium, potassium, ATPase. Sodium, potassium, ATPase. It's an example of active transport. Can we write one more transporter? That is P-glycoprotein. P-glycoprotein. My question from you student is, I'll come to P-glycoprotein shortly. Very important topic for you people. Can you tell me P-glycoprotein? Tell me yes or no. Requires ATP or not? क्या पी ग्लाइकोप्रोटीन एटीपी रिक्वायर करता है कि नहीं करता? Yes, पी ग्लाइकोप्रोटीन requires एटीपी. That is why these transporters, they are also known as recent MCQ. It is also known as ATP binding cassette. क्या बोलते हैं? जो भी ट्रांसपोर्टर एटीपी रिक्वायर करता है उसको हम बोलते हैं एबीसी, एटीपी बाइंडिंग कैसेट. कैसेट मींस ट्रांसपोर्टर. कैसेट होती थी ना, कैसेट भी क्या है? ट्रांसपोर्टर ही होता है, प्रोटीन ही होता है. अंडरस्टूड दिस पॉइंट? नाउ लेट्स टॉक अबाउट अ ब्यूटिफुल ट्रांसपोर्टर. मेनी टाइम्स आस्क्ड क्वेश्चन एंड यू विल लव दिस कंसेप्ट, पी ग्लाइकोप्रोटीन. सारे के सारे बच्चे बड़ा बड़ा अपनी नोटबुक्स में बनाएंगे पी ग्लाइकोप्रोटीन. इट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर यू बेटा. तो क्या आप अप्रिशिएट कर पा रहे हैं दैट आई एम टेकिंग यू टू अ वेरी हाई लेवल, बट द थिंग्स शुड बी केप्ट वेरी सिंपल. चीजों को सिंपल ही रखना है पर बहुत ही हाई लेवल तक पढ़ना है हमें. क्या हमें ये बात समझ आ रही है बेटा? दिस क्वेश्चन वॉज आस्क This year, INICET में पूछा गया था ये सवाल. ये इस साल INICET 2023, 2022 दोनों में सवाल आया हुआ है. ठीक है, समझ आई? इजी है. चलो पी ग्लाइकोप्रोटीन की बात करते हैं. तो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन? यू विल राइट इट इज एन इफ्लक्स ट्रांसपोर्टर. Now, beta, what does it mean? Let's understand this part. Beta, till now, I have told you, drug enters into the body by various pathway, like simple diffusion, aqueous diffusion, hai na? Filtration. So, a drug can enter into the cell by various pathway. And the most common pathway by which a drug enters is simple or passive diffusion. बिल्कुल सही बात. तो ड्रग एंटर्स इनटू द बॉडी, बिल्कुल सही बात है. बट बेटा, इन सर्टेन सेल्स ऑफ अवर बॉडी वी हैव पी ग्लाइकोप्रोटीन. सेल्स पे क्या होता है? पी ग्लाइकोप्रोटीन होता है. इफ दिस पी ग्लाइकोप्रोटीन आइडेंटिफाइज दिस ड्रग, अगर इसने इस ड्रग को पहचान लिया, this p glycoprotein will make this drug go back outside. This p glycoprotein will throw the drug outside so that drug should not enter into the body. Agree? Haan beta, sab free hai aajkal, sab free chal raha hai, class bhi free hai, don't worry. Cloud 9, I am also on cloud 9 right now. Yes, the class is absolutely free, don't worry.
Don't worry, education should be cheap. Okay, now, so it will prevent the absorption of a drug. Okay, hai na? Now, beta, I want to ask you one thing. Think logically and tell me. If a drug is identified by P glycoprotein, the drug will not remain in the body. So the function of P glycoprotein is to remove the drug out of the body. In one word, it removes the drugs out of the body. So if I will ask you one question, what is the location of P glycoprotein? And just before giving me the answer, remember this line, P glycoprotein nahi chahta ki drug body mein rahe. So let's say, if I say that this P glycoprotein is present in GIT, GIT mein intestine or liver mein hai. Now tell me, will it increase absorption or reduce absorption? P glycoprotein drug ki absorption ko kam karega ke zyada karega? What is the answer? What is the answer? Will it increase absorption or reduce? Yes, it will decrease absorption. Let's say it is present in kidney. Now tell me, it will increase or reduce urinary excretion of a drug. P glycoprotein nahi chahta ki drug body mein rahe. Now tell me, if a drug is identified by P glycoprotein, now tell me, will it increase excretion or reduce? It will increase urinary excretion. Hai na? It will increase opposite. Now let's say P glycoprotein is present in blood-brain barrier. It is present in placenta. Placenta covers fetus. Now tell me, it will increase entry into the organs or fetus, or it will reduce? Kya ye organs mein entry ko badhayega ke kam karega? What is your opinion? Yes, it will decrease entry. So this is the function of P glycoprotein. So in one word, P glycoprotein don't want the drug to remain in the body. Absolutely fine. So tell me, P glycoprotein will increase the effect of a drug or it will reduce the effect of a drug? Yes, it will reduce the effect of the drug. And can we say body will become resistant to this drug? Agreed? That is why P glycoprotein, it is also known as MRP. MRP maximum retail price nahi hai. It is known as MRP transporter. It is also known as MDR transporter. इसीलिए P glycoprotein को MRP या MDR transporter बोलते हैं. MRP का मतलब होता है बेटा multi drug resistance transporter, resistant protein, because it makes a body resistance to a drug. MDR का भी same मतलब है, MRP का भी same ही मतलब है, multi drug resistance. Yes, Arsan ji, you are absolutely right. I will be coming to that point. First pass metabolism का काम ही drug की absorption को कम करना है ना? So these are the other name. So now beta, one question comes in our mind, that which drug is identified by P glycoprotein. तो P glycoprotein कौन कौन से drugs को identify करता है? Let's call that as substrates of P glycoprotein. And a very, very important drug you have to remember is digoxin. Beta, kuch bhi ho jaye, ye naam nahi bhoolna. Okay, I'll give you one more example. Loperamide. Yaad hame kaun sa karna hai? Digoxin. Second kaun sa yaad karna hai? Loperamide. Okay. Now, just focus on loperamide for a moment. P glycoprotein identifies loperamide. Very good. Now, loperamide mein OP word aa raha hai. Loperamide is an opioid.
डोपामाइन क्या बेटा? एक ओपियोइड। ओपियोइड सुना है? मॉर्फिन, कोडीन आर ओपियोइड। नाउ कैन यू टेल मी व्हाई लोपरामाइड इज अ नॉन एडिक्टिव ओपियोइड? मॉर्फिन और कोडीन जो ओपियोइड्स हैं उनका तो सर बहुत एडिक्शन होता है, लोपरामाइड का एडिक्शन नहीं होता, बिकॉज लोपरामाइड इज नॉट एब्सॉर्ब्ड फ्रॉम जीआईटी। लोपरामाइड डज नॉट एंटर इनटू ब्लड ब्रेन बैरियर। नाउ कैन यू टेल मी व्हाई लोपरामाइड इज नॉट एब्सॉर्ब थ्रू जीआईटी? क्यों नहीं एब्सॉर्ब होता और ये ब्रेन में एंटर क्यों नहीं करता? बिकॉज लोपरामाइड इज अ सबस्ट्रेट ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन। पी ग्लाइकोप्रोटीन विल नॉट अलाउ लोपरामाइड टू एंटर इनटू ब्रेन। बिकॉज इट डज नॉट एंटर इनटू द ब्रेन, लोपरामाइड डज नॉट प्रोड्यूस एडिक्शन। इट्स अ नॉन एडिक्टिव ओपियोइड। बट फॉर योर क्वेश्चन यू हैव टू रिमेंबर डाइजॉक्सिन। अभी आते हैं डाइजॉक्सिन पे। तो दिस इज अ सबस्ट्रेट। नाउ द पॉइंट इज बेटा, देर आर सर्टेन ड्रग्स इन अवर बॉडी विच कैन इंक्रीज द एक्टिविटी ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन। सर्टेन ड्रग्स दे कैन इंक्रीज द एक्टिविटी ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन। द ड्रग्स दैट इंक्रीज द एक्टिविटी ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन आर नोन एज पी ग्लाइकोप्रोटीन इंड्यूसर्स। दे आर नोन एज पी ग्लाइकोप्रोटीन इंड्यूसर्स। एंड अ वेरी फेमस ड्रग गिवन इन द ट्रीटमेंट ऑफ टीबी, ट्यूबरक्यूलोसिस, एंड दैट ड्रग कॉजेस रेड कलर यूरिन। रेड कलर यूरिन करता है ये ड्रग और आर से ही स्टार्ट होता है, रिफैम्पिसिन। सो रिफैम्पिसिन इज अ ड्रग विच इंक्रीजेस एक्टिविटी ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन। ये दिस इज अ वेरी फ्रीक्वेंटली आस्क एमसीक्यू। ओके, नाउ देर आर सर्टेन ड्रग्स विच डिक्रीज द एक्टिविटी ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन। फाइन, दीज ड्रग्स आर नोन एज पी ग्लाइकोप्रोटीन इनहिबिटर्स। इन ड्रग्स को बेटा हम क्या बोलते हैं? पी ग्लाइकोप्रोटीन इनहिबिटर्स। एंड लेट्स राइट द निमोनिक, क्वैकर, क्वैकर या क्वैक वर्ड याद कर लो। क्यू स्टैंड्स फॉर क्विनीडीन, एंटी मलेरियल एंड एंटी एरिदमिक ड्रग। वी विल लर्न लेटर ऑन। वेरी कॉमनली आस्क क्वेश्चन, लास्ट ईयर क्वेश्चन, विच ड्रग बाइंड्स टू पी ग्लाइकोप्रोटीन और एटीपी बाइंडिंग कैसेट एंड इनहिबिट्स इट्स एक्टिविटी? वेरापा में लास्ट ईयर क्वेश्चन। एमियोडेरोन वन एंटी एरिदमिक ड्रग, क्लेरिथ्रोमाइसिन, केटोकोनाजोल एंड एरिथ्रोमाइसिन। नाउ बेटा ट्राई टू रिमेंबर क्लेरिथ्रो एंड एरिथ्रोमाइसिन। फाइन, दे हैव बीन आस्क्ड इन योर एग्जाम्स। नाउ आई वांट टू आस्क यू वन क्वेश्चन। जस्ट थिंक लॉजिकली एंड टेल मी सर, अगर आप रिफेम्पिसिन को डाइजॉक्सिन के साथ कंबाइन करोगे, वॉट विल हैपन टू द इफेक्ट ऑफ डाइजॉक्सिन? सो आई एम गिविंग यू नाउ टू ऑप्शन। इफ वी कंबाइन, कैन यू टेल मी वॉट विल हैपन टू द इफेक्ट ऑफ डाइजॉक्सिन इन द बॉडी? कैन यू टेल मी वॉट विल हैपन इफ यू कंबाइन रिफेम्पिसिन विद डाइजॉक्सिन? हु विल टेल मी द आंसर? रिफेम्पिसिन रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ डाइजॉक्सिन। वेरी गुड, बिकॉज इट्स अ पी ग्लाइकोप्रोटीन एंजाइम इंड्यूसर, डाइजॉक्सिन विल बी एक्सक्रीटेड आउट इन यूरिन। डाइजॉक्सिन विल बी एक्सक्रीटेड आउट इन यूरिन। नाउ टेल मी, आई विल आस्क यू वन अनदर क्वेश्चन। लेट्स से आई एम राइटिंग क्लेरिथ्रोमाइसिन,
Who will tell me the answer? Clarithromycin will increase or decrease the effect of digoxin? Who will tell me? Increase or reduce? It will increase the effect of digoxin. So can we say clarithromycin can lead to digoxin toxicity? अगर डाइजॉक्सिन बॉडी में ज्यादा हो गया तो डाइजॉक्सिन की टॉक्सिसिटी हो जाएगी एंड डाइजॉक्सिन टॉक्सिसिटी कैन कॉज एरिदमिया. अगेन लास्ट टू लास्ट ईयर एमसीक्यू INICET 2022 एमसीक्यू. ठीक है, दिस वॉज नीट क्वेश्चन. बताओ मुश्किल है क्या? मुश्किल है? डू यू फाइंड इट डिफिकल्ट? मुश्किल तो नहीं लगा? फाइन. एनी पॉइंट यू हैवंट अंडरस्टूड, आई एम नॉट टेकिंग एनी फर्दर लेक्चर बिकॉज आई वॉन्ट टू रिवाइज फॉर यू. 10-15 मिनट रिवाइज करते हैं, अभी कोई जल्दी नहीं है बेटा हमें किसी भी चीज की. थोड़ा थोड़ा समझ आया भार्गव जी को, कोई बात नहीं, एटलीस्ट शुरुआत हुई भार्गव जी, एटलीस्ट शुरुआत हुई. चलो रिवाइज करते हैं एक बार, शुरू से देखते हैं हमने क्या क्या लिखा है. ठीक है, अगर आप बच्चों ने नहीं भी लिखा डोंट वरी. तो पहले सोक्रेटिस बसर के बारे में पढ़ा. तो बेटा हमने क्या पढ़ा था? जनरल फार्मा कितने टॉप पार्ट्स में पढ़ेंगे? 3, फार्माकोकाइनेटिक, फार्माकोडायनेमिक और ऑल द टॉपिक्स रिलेटेड टू. फार्माकोकाइनेटिक मींस फार्मा मींस ड्रग, काइनेटिक मींस मूवमेंट इनसाइड द बॉडी, फार्माकोडायनेमिक मींस फार्मा मींस ड्रग, डायनेमिक मींस इफेक्ट प्रोड्यूस्ड बाय द ड्रग, काइनेटिक मींस व्हाट बॉडी डज टू ड्रग, डायनेमिक मींस व्हाट ड्रग डज टू द बॉडी. ओके, अभी आएंगे, कल पढ़ेंगे बेटा रूट्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक है, पहले रिवाइज तो कर लो जो पढ़ा. तो फार्माकोकाइनेटिक इज नोन एज एडीएमई स्टडी. एडीएमई एब्जॉर्प्शन डिस्ट्रीब्यूशन मेटाबॉलिज्म एंड एक्सक्रीशन. Metabolism and excretion, they are together known as elimination. In absorption, we calculate BA, bioavailability. In distribution, we calculate VD, volume of distribution. In metabolism and excretion, we calculate CL, clearance. They are known as primary pharmacokinetic parameters. From them, we calculate all other parameters like loading dose, maintenance dose and off. Next point. In absorption, it is the cellular barrier a drug has to cross to reach into veins or heart. So, three things we have to discuss. Types of cellular barrier. This part, beta, we have discussed today. Ye part aaj humne padh li. Kal kya padhenge? Kal hum ye do cheeze padhenge. Aur hamara absorption khatam ho jayega. Tomorrow we will discuss about routes of drug administration and bioavailability. Now, types of cellular barrier. अभी कोई जल्दी नहीं करेंगे शुरुआत में. शुरुआत में हम concepts बनाएंगे. एक बार general pharma खत्म हो जाएगी फिर हम fast चलेंगे. Systemic pharma easy होगी फिर ये समझा. तो what is the most common method of crossing a cellular barrier? Okay? तो सोनू भैया जी आए हैं जो नीट यूजी क्लियर करना चाहते हैं और हमसे पूछ रहे हैं सर कैसे करें. यार जब क्लियर हो जाएगा ना उसके बाद क्या करना है सोनू जी मैं तब बता सकता हूँ आपको. बट जो आपकी दशा है मेरी भी थी एक टाइम पे. नीट यूजी क्लियर करना टफ है. कुछ नहीं पढ़ते रहो यार, फिजिक्स वाला सर के लेक्चर देखते रहो. चलो, द मोस्ट कॉमन मेथड ऑफ क्रॉसिंग अ सेल्युलर बैरियर इज सिंपल और पैसिव डिफ्यूजन. हेयर द ओनली लिपिड सॉल्युबल ड्रग क्रॉस बिकॉज डिफ्यूजन वर्ड इज कमिंग, नो एटीपी इज रिक्वायर्ड. And because no ATP is required, the drug moves from high concentration to low concentration, that is along the concentration gradient. Any problem beta out here? No. Chalo, next pe aate hain. Nature mein, most of the drugs are not 100% lipid soluble, not 100% water soluble. Most of the drugs are weak ionic drug. Lipid soluble drug are known as non-ionic and non-polar. Water soluble drugs are known as strong ionic and highly polar. So for weak ionic drug, so lipid soluble drug, they will get absorbed. Water soluble drug, they don't get absorbed like heparin and aminoglycoside.
So what happens to weak ionic drug, whether they will behave as lipid soluble or water soluble, this thing we decide by pK value of a drug. Okay? ठीक है, एस्पिरिन बेटा लॉन्ग टर्म दोगे तो गैस्ट्रिक अल्सर होगा ही होगा, लॉन्ग टर्म, एक डोज में नहीं होता, लॉन्ग टर्म में होता है, वो धीरे धीरे एक्यूमुलेट होता है. देन पीके वैल्यू इज दैट पीएच एट द ड्रग एट विच द ड्रग बिकम्स 50% आयनिक एंड 50% नॉन आयनिक. वी कैलकुलेट पीके वैल्यू बाय हेंडरसन हेजलबैक इक्वेशन. जो इक्वेशन हमने लिखा, पीके इज इक्वल टू पीएच प्लस लॉग ऑफ आयनिक डिवाइडेड बाय नॉन आयनिक कंसेंट्रेशन. चेंज ऑफ पीएच बाय 1 changes concentration by 10%. कहीं हमने मैथ्स पढ़ी थी, मैथ्स में आप देख रहे थे 10 का 1 हो रहा था, 1 का 0.1 हो रहा था, तो 10% कम हो रही थी, है ना. नाउ एस्पिरिन, जो ड्रग एसिडिक होते हैं उनके लिए पीके ए यूज करते हैं, जो ड्रग बेसिक होते हैं उनके लिए पीके बी यूज करते हैं. वीक एसिडिक ड्रग दे बिकम मोर एसिडिक, मोर लिपिड सॉल्युबल इन एसिडिक मीडिया. While weakly basic drug, they become more lipid soluble in basic media. While these drugs, they become more water soluble in opposite media. What about strong acid and strong basic drug? They are not influenced by the pH. They always remain water soluble. बेटा 50 से 10 कैसे होता है? Yes, living fossil जी. The question you have asked will be written in golden words. It will live forever like a fossil fuel. Now the point is, मैं आपको log के बारे में अभी 5 मिनट में बताता हूं कि log का function काम कैसे करता है. चलो आपका मन है तो अभी बता देता हूं, बहुत बच्चों को doubt हो रहा है. बेटा log का अगर आप maths पढ़ेंगे, जब चीज 50-50% पे होती है तो उसमें कोई भी change नहीं होता. मैं एक diagram बना रहा हूं, और उसके बाद जैसे ही कोई चीज चेंज होती है, ठीक है, तो चीज जैसे ही कोई चीज लॉगरिथमिक फंक्शन फॉलो करती है, ये बेटा मैं आपको मैथ्स पढ़ा रहा हूं, फार्माकोलॉजी नहीं पढ़ा रहा. देर इज एक्सपोनेंशियल डिक्रीज, देर इज एक्सपोनेंशियल डिक्रीज होता है चीजों का. दिस इज अ लॉग फंक्शन. तो यहां पे क्या होता है, हर एक लॉग फंक्शन में क्या होता है, क्या होता है बेटा, लाइक दिस, चीजें एक्सपोनेंशियली कम होती हैं, मतलब 10 टाइम्स कम होती रहती हैं अगर मैं लॉग 10 यूज करता हूं. दिस इज हाउ लॉग फंक्शंस, ठीक है, ओके. सो रिमेंबर दिस पॉइंट. नाउ एस्पिरिन शोस आयन ट्रैपिंग इनसाइड द स्टमक सेल्स. Antacids, they mainly reduce the absorption of acidic drug. All drugs, they get absorbed from small intestine because of greater surface area. और यहां पे बेटा आप बच्चों को डाउट आ रहे थे, ठीक है. अब बेटा एक बात याद रखनी है, इस बात को याद रखना, जो अभी हमने एक डायग्राम बनाया था उसमें ये था, हमने डायग्राम बनाया, ये पीके वैल्यू है. इसके बाद यहां से बेटा लॉग फंक्शन अप्लाई होना शुरू हो जाता है. जैसे ही पीएच चेंज होता है आपका लॉग फंक्शन अप्लाई होना शुरू हो जाता है, क्योंकि सेम पीएच पे लॉग जो है जीरो होता है. लॉग जीरो का मतलब लॉग जो वन हो जाता है, मतलब लॉग की कोई वैल्यू नहीं रहती. जब पीएच और पीके सेम रहता है लॉग जीरो बन जाता है, इसीलिए 50-50 लिखते हैं. बट जैसे ही पीएच चेंज होता है पीके, यहां से लॉग फंक्शन अप्लाई होना शुरू होता है. क्या आप बच्चों को यह बात समझ आई? बेसिक रीजन ये है, ठीक है, बेसिक रीजन ये है. और 10-10% क्यों हो रहा है बेटा, क्योंकि लॉग में चीजें एक्सपोनेंशियली कम होती है. एक्सपोनेंशियली कम होने का मतलब क्या होता है, 100 का, ठीक है, एक्सपोनेंशियली कम क्या होता है, लेट्स से 100 से 10, 10 से 1, 1 से 0.1. दिस इज हाउ लॉग फंक्शन हैपेंस. लॉग का मतलब 1, 2, 3, 4 नहीं होता, लॉग का मतलब होता है एक्सपोनेंशियल, मल्टीप्लाई करना एक ही नंबर से. जैसे 0.1 को 10 से मल्टीप्लाई किया,
या 10 से डिवाइड किया, तो ये होता है बेटा लॉग। अब इससे अच्छी मैथ्स मेरी नहीं है, इससे अच्छा आपने अगर लॉग पढ़ना है तो 11th 12th के मैथ्स की बुक्स खोलिएगा दोबारा से, क्योंकि अब मैं डॉक्टर बन चुका हूँ, 20 साल हो गए, इतना तो लॉग अप्लाई नहीं किया, पर लॉग की बेसिक इससे ज्यादा आपको जरूरत भी नहीं है, ठीक है। ठीक है, अदर मेथड्स मैं आपको बताता हूँ। एक्वस डिफ्यूजन, एक्वस डिफ्यूजन एक्वापोरिन्स की वजह से होते हैं, और यहाँ पे वाटर सॉल्युबल ड्रग मूव कर सकता है। देखो फिल्ट्रेशन का मतलब होता है दो सेल्स के बीच में जो स्पेस होता है उसमें से ड्रग को पास करना। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में आपको एक्सक्रीशन में बहुत डिटेल में बताऊंगा, बट किसी बच्चे ने कहा सर दोबारा समझा दीजिए, मैं आपको बता देता हूँ। आपने नेफ्रॉन देखा है, सब बच्चों ने नेफ्रॉन देखा है, बिल्कुल देखा है, मैंने भी देखा है। तो नेफ्रॉन में बेटा क्या होता है, एफरेंट आर्टरी होती है और एक इफरेंट आर्टरी होती है, और यहां पे नेफ्रॉन होता है कुछ ऐसा, ऐसे ही होता है ना बेटा नेफ्रॉन। बेटा ये जो एफरेंट आर्टरी है और इफरेंट आर्टरी है, ये एक फ्लावर की शेप ले लेती है, जिससे आप बोलते हो जी फॉर, क्या बोलते हो बेटा, ग्लोमेरुलस। अब बेटा ग्लोमेरुलस में क्या होते हैं, एंडोथेलियल सेल्स होते हैं, ये कैपिलरीज होती हैं, और कैपिलरीज में सिर्फ और सिर्फ एंडोथेलियल सेल्स होते हैं, इसमें मसल्स नहीं होती। और सिमिलरली नेफ्रॉन का ये जो बोमेंस कैप्सूल जो आप बोलते हो, बेटा सारी एनाटॉमी पढ़ा रहे हो मेरे से, यहां पे भी एक सेल्स होते हैं जिनके बीच में स्पेस होता है, जिसे आप बोलते हो पोडोसाइट। किसी ने सुना है पोडोसाइट? अब बेटा बड़ी सिंपल सी बात है, अगर यहां पे कोई ड्रग है, ड्रग फिल्टर हो जाएगा और यूरिन में आ जाएगा, तो दो स्पेसेस, दो सेल्स के बीच के स्पेस को हम बोलते हैं पैरासेल्युलर स्पेसेस, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन। क्या हमें समझ आ गई बात? वेरी गुड, ठीक है। सेकंड आंसर क्या है, सबक्यूटेनियस इंसुलिन इंजेक्शन। कुछ बेटा सिमिलर डायग्राम हमने यहां पे भी बनाया हुआ है, ठीक है। एंडोसाइटोसिस, कौन सा ड्रग, बॉटुलिनम टॉक्सिन B12। कैरियर मीडिएटेड मतलब ट्रांसपोर्टर्स की मदद से, कौन सा पाथवे, फैसिलिटेटेड मतलब किसी की मदद से, डिफ्यूजन मींस विदाउट एनर्जी। सो हेयर अ ड्रग मूव्स विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टर, इनएक्टिव ट्रांसपोर्टर, हेयर द ट्रांसपोर्टर इज अटैच्ड विद द एंजाइम नोन एज ATPase which will use ATP and energy is taken out. So in facilitated diffusion, no ATP is required. इसीलिए diffusion word आ रहा है. Active transport मतलब active, active मतलब ताकत लगाना, ATP is required. Along the concentration gradient, against the concentration gradient, भाई river वाला example. Facilitated diffusion का drug, fluorouracil. Active transport का drug, DOPA वाले drug. कोई ट्रांसपोर्टर का एग्जाम्पल ग्लूट ट्रांसपोर्टर, कोई यहां पे ट्रांसपोर्टर का एग्जाम्पल सोडियम पोटेशियम ATPase एंड पी ग्लाइकोप्रोटीन। यस बेटा मेरा बस चले, मैं तो पूरी फार्मा फ्री में पढ़ा दूं, पर बेटा मेरे घर में खाना नहीं बन पाएगा। चलो मेरे घर पे फिर भी बन जाएगा, मैं तो हॉस्पिटल में काम करता हूं। पर बेटा आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, बहुत बच्चे कहते हैं फ्री में पढ़ा दो, ऑल्दो बेटा द फीस इज वेरी नॉमिनल, जिस प्राइस पे कर रहे हैं बहुत नॉमिनल है, बट डोंट यू थिंक, या अभी मैं आपको बेटा पढ़ा रहा हूं, इस लेक्चर को करने के लिए मोर देन 50 पीपल हैज हेल्प्ड मी। एक ने कंप्यूटर सेटअप किया, ठीक है, एक ने पीपीटी बनाई, एक ने सर्वर देखा, एक फाइनेंस का बंदा बैठा है जो उसको सैलरी दे रहा है। तो बेटा एट दिस नॉमिनल प्राइस व्हाट यू आर पेइंग, आप बेटा फीस पे नहीं कर रहे, यू आर जस्ट कॉन्ट्रीब्यूटिंग एंड हेल्पिंग, और आपकी जो फीस है वो पैसे नहीं है, वो एक थैंक्स है और एप्रिसिएशन है जो इतने सारे लोग आप पे मेहनत कर रहे हैं, ठीक है ना, है ना। यही चीज लॉन्ग टर्म चल सकती है, है ना, है ना। रिमेंबर दिस पार्ट, सो रिमेंबर यू आर नॉट पेइंग फीस एट PWMedEd, नो, you are showing that how much you love MedEd, how much you love medical science,
दिस इज योर टोकन ऑफ एप्रिसिएशन फॉर अस, रिमेंबर दिस पार्ट। ठीक है, कितने दिन फ्री है? 3-4 दिन फ्री है बेटा, इससे ज्यादा नहीं कर पाएंगे, बच्चे भी पालने हैं लोगों के, है ना। बहुत सारे लोग आपके लिए इस लेक्चर के को पॉसिबल बना पा रहे हैं, मोर देन 50-100 पीपल। लॉन्ग टर्म नहीं चल पाएगा। तो पी ग्लाइकोप्रोटीन का बेटा दूसरा नाम एटीपी बाइंडिंग कैसेट, ये आपसे एमसीक्यू पूछा गया। तो पी ग्लाइकोप्रोटीन क्या है बेटा? एक इफ्लक्स ट्रांसपोर्टर है, इसका काम है बॉडी को ड्रग के बाहर निकाल देना। दूसरा नाम क्या है? एमआरपीआर, एमडीआर ट्रांसपोर्टर, तो जीआईटी में एब्जॉर्प्शन कम करता है, यूरिन की एक्सक्रीशन बढ़ाता है और ऑर्गन्स में लाइक ब्लड ब्रेन बैरियर और प्लेसेंटा में एंट्री कम करता है ना। सबस्ट्रेट ऑफ पी ग्लाइकोप्रोटीन डाइजॉक्सिन, लोपरामाइड नो एडिक्शन। विच ड्रग इज पी ग्लाइकोप्रोटीन इंड्यूसर? रिफैम्पिसिन। विच ड्रग इज अ पी ग्लाइकोप्रोटीन इनहिबिटर? क्वैक वर्ड याद रख सकते हैं, जिसमें हमें वेरापामिल, क्लेरिथ्रोमाइसिन और एरिथ्रोमाइसिन याद रखना है। तो रिफैम्पिसिन को अगर हम सबस्ट्रेट से कंबाइन करेंगे डाइजॉक्सिन से तो इसका इफेक्ट कम हो जाएगा, बट क्लेरिथ्रोमाइसिन को दोगे तो डाइजॉक्सिन की टॉक्सिसिटी आ जाएगी और एरिथमिया हो जाएगा। तो दिस इज ऑल फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच। कल बेटा कौन सा बच्चा मुझे बताएगा कि हम कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे, कौन से पार्ट से हमें स्टार्ट करना है कल? कौन से पार्ट से हमें कल स्टार्ट करना है बेटा? कौन सा बच्चा मुझे बताएगा? कल हम स्टार्ट करेंगे बेटा रूट्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, जो अभी पढ़ना है। सेकंड हम क्या कैलकुलेट करेंगे? बायो अवेलेबिलिटी, जिससे हमारा एब्जॉर्प्शन वाला पार्ट खत्म हो जाएगा। और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे सेकंड पार्ट ऑफ फार्माकोकाइनेटिक, दैट इज डिस्ट्रीब्यूशन। तो इस वे में हम चलते जाएंगे और कभी भी नहीं रुकेंगे लाइफ में, और ऐसे ही हम पढ़ते रहेंगे, क्योंकि रूट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन विल टेक मोर देन 30 मिनट्स। आज पहला दिन है, पहले दिन में आपको डराना नहीं चाहता, डराएंगे आपको बाद में, बहुत ही हाई लेवल पे आपको लेके जाएंगे धीरे धीरे करके। ओके, थैंक यू तुषार, आई एंजॉयड दिस लेक्चर, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप सब बच्चों को पढ़ाना, आप सब बच्चों से इंटरेक्ट करना, क्योंकि मुझे भी अपना टाइम याद आ जाता है। आई ऑल्सो रिमेंबर माई टाइम इन MBBS डेज व्हेन आई एंटर्ड इनटू फर्स्ट ईयर एंड देन सेकेंड ईयर। सो टीचिंग यू इज समथिंग नॉस्टैल्जिक, यू कैन से दैट आई विजिट माई डेज इन कॉलेज। ओके, सो थैंक यू वेरी मच आर्सन, पोको, गुड, जान, सत्यवान। Yes, Ajit Aryal. Ajit Arya ji, you can ask your question. That is why I have spared 5 or 10 minutes for you. If you have any question, you can ask. No problem, beta. Ajit Aryal ji, you can ask your question. I am there to solve your queries. Yes, beta. Thank you. Yadvindra Singh, Ashirwad, Biraj. प्राइमरी वर्सेस सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट, बेटा दे बोथ आर एनर्जी डिपेंडेंट प्रोसेस। इन प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट द ट्रांसपोर्टर इज डायरेक्टली लिंक्ड टू ATPase। इन प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट यू आर आस्किंग, ऑल्दो इट्स अ क्वेश्चन ऑफ फिजियोलॉजी, हियर द ट्रांसपोर्टर इज डायरेक्टली लिंक्ड टू ATPase एंजाइम। That means it can directly obtain energy. While in secondary active transport, the transporter is not linked to ATP. This transporter, it can use the gradient of another transporter. It uses energy of another transporter, and the gradient which is created by another transporter is used by this transporter in secondary active transport. I hope you have understood, Ajit Aryal ji. No, beta, the lectures, only first few lectures, 2-3 lectures will be on YouTube. After that,
All the lectures will only be conducted on PW Meded app. शुरुआत के बेटा कुछ लेक्चर ही सिर्फ YouTube पे फ्री हैं, बाद में बेटा सारे के सारे लेक्चर्स PW Meded app पे ही एक्सक्लूसिवली होंगे. नीड स्टूडेंट्स को कोई सजेशन, बेटा एक ही सजेशन है, कीप योर हेड डाउन एंड कीप रीडिंग, कीप रिवाइजिंग, कीप लर्निंग. अपना सर नीचे रखिए, किसी बात का ईगो मत रखिए लाइफ में, और जो पढ़ रहे हो पूरी शिद्दत, पूरी डेडिकेशन से पढ़ते रहो, और अगले कुछ सालों तक बस पढ़ते रहो. इससे सिंपल फॉर्मूला और कुछ नहीं है, ये कर लोगे हर चीज मिल जाएगी लाइफ में. बी कंसिस्टेंट, सिर नीचे करो और पढ़ते रहो. कभी मन में ये सवाल नहीं आना चाहिए कि मुझे सब कुछ आता है. एमआरपी की फुल फॉर्म है बेटा, approximately the syllabus will get over in 6 to 7 months. Multi drug resistance protein, resistant protein. मैं जानता हूं थोड़ा सा अजीब नाम है पर ऐसा ही है. इसका दूसरा नाम होता है MDR, multi drug resistance. ये दोनों नाम यूज किए जाते हैं. MRP भी यूज किया जाता है, MDR भी यूज. डाइजॉक्सिन कन्वर्ट्स फ्लटर इनटू फिब्रिलेशन. यस, आप मेडेड के लेक्चर में देखिएगा, मैंने समझाया है कि डाइजॉक्सिन फ्लटर को फिब्रिलेशन में कैसे कन्वर्ट करता है. ये क्या करता है, एट्रिया को ना डीपोलराइज कर देता है ज्यादा सोडियम अंदर होने की वजह से, जिससे मल्टीपल एक्टोपिक्स बन जाते हैं. वो सारे के सारे फायर करना शुरू कर देते हैं. फ्लटर में एक एक्टोपिक होता है, फिब्रिलेशन में मल्टीपल एक्टोपिक्स बन जाते हैं. अभी एक्टोपिक्स क्या होते हैं, डोंट वरी, डाइजॉक्सिन में मैं आपको पढ़ाऊंगा. यस, इट इज प्रेजेंट इन जीआईटी एंड किडनी, पी ग्लाइकोप्रोटीन इज प्रेजेंट. बट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज, पी ग्लाइकोप्रोटीन सारे के सारे ड्रग्स को पहचान नहीं पाता, वो बहुत ही कम ड्रग्स को पहचान पाता है. And those drugs are substrate like digoxin. बहुत ही कम ड्रग्स को पहचान पाता है. होता तो GIT, किडनी, ब्रेन, लिवर, प्लेसेंटा, हर जगह होता है पी ग्लाइकोप्रोटीन. यस, इट इज प्रेजेंट देयर. सर इज डीपीपी टूडे, डीपीपी विल बी शेयर्ड. डीपीपी बेटा इज डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स. रोज आपको एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाएंगे, जो भी सेशन होगा उससे रिलेटेड एमसीक्यूज होंगे, आपको मेडेड ऐप में दिए जाएंगे. यू कैन सॉल्व देम एंड गेन मोर कॉन्फिडेंस फॉर योर प्रिपरेशन. यस, लिविंग फॉसिल, यू आर एब्सोल्युटली राइट. दैट इज व्हाई समटाइम्स वी माइनस द पीके वैल्यू ऑफ मॉर्फीन फ्रॉम 14. 14 माइनस 8.5 विल बी 6.5. ऐसा भी करते हैं हम, बट हमें उतनी डिटेल में अभी जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि फार्मा में बहुत कुछ पढ़ना है. पर आपने कही, बिल्कुल सही बात कही है लिविंग फॉसिल जी, आपके सारे सवाल, लेजेंडरी सवाल आप पूछ रहे हो आज, तो आपके सारे सवाल गोल्डन वर्ड्स में हमेशा के लिए फॉसिल बन जाएंगे. क्लास का पीडीएफ आपको शेयर होगा, बिल्कुल होगा. In which medical college, beta, I completed my MBBS from Maulana Azad Medical College in Delhi. उसके बाद beta, मैंने MD किया, 3 साल का MD होता है pharmacology में, वो भी Delhi से किया. उसके बाद beta, मैंने 3 साल का DM किया. MD को उल्टा कर दो, DM, तब आप उल्टा हो जाते हो. तो मैंने DM किया, DM मैंने PGI चंडीगढ़ से किया, ठीक है. और आज भी मैं पढ़ाई कर रहा हूं, 20 साल का हो गया, 20 साल से मैं पढ़ाई कर रहा हूं, और मुझे लगता है मेडिकल साइंस में कभी पढ़ाई खत्म नहीं होती. ओके, एस्पिरिन मेनली गेट्स एब्जॉर्ब फ्रॉम स्मॉल इंटेस्टाइन, इज इट राइट अविनाश मलिक? एस्पिरिन मेनली गेट्स एब्जॉर्ब फ्रॉम स्मॉल इंटेस्टाइन, बट अ वेरी गुड प्रोपोर्शन ऑफ एस्पिरिन ऑल्सो गेट्स एब्जॉर्ब फ्रॉम स्टमक बींग एन एसिडिक ड्रग.
फाइन, खत्म करें, शेल वी कंक्लूड आवर सेशन? आई नो आपके खाने का टाइम हो गया, भूख लग रही होगी यार आपको, जैसे मुझे लग रही है. सो आर्सन जी, बिल्कुल एम्स टारगेट करना है, पढ़ते रहो. द ओनली की टू सक्सीड एंड अचीव योर ड्रीम्स इज ओनली वन थिंग, दैट इज ओनली एंड ओनली कंसिस्टेंसी. बेटा, जहां आप कंसिस्टेंट रहोगे, आप कुछ भी कर सकते हो लाइफ में. ये बात मैंने खुद भी सीखी है, ठीक है, ये बात खुद भी सीखी है. बट बेटा, कंसिस्टेंट रहने के साथ साथ लाइफ में जो आप छोटे छोटे प्लेजर ले रहे हो, उनको नहीं छोड़ना आप, ठीक है. लाइफ में जो आप छोटे छोटे प्लेजर ले रहे हो, उनको नहीं छोड़ना. तो आप सब बच्चों के लिए एक छोटा सा संदेश, लास्ट मैसेज इज दिस वन. स्टार्ट करो बेटा, डोंट वरी, स्टार्ट. अगर आप देख रहे हो सर्कल पूरा नहीं बना हुआ स्टार्ट में, मतलब शुरुआत में आप सही नहीं कर पाओगे, डोंट वरी, कीप ऑन डूइंग इट. यू विल इंप्रूव फॉर श्योर, एंड वन डे विल कम व्हेन एवरीथिंग विल मेक एब्सोल्यूट सेंस टू यू. अभी आपकी स्टोरी शुरू हुई है, कुछ सालों के बाद आपको समझ आएगा कि स्टोरी के पीछे क्या लॉजिक था. दैट इज लेटर, जब एक परफेक्ट सर्कल बन जाएगा आपकी लाइफ. ओके, ठीक है. ये बेटा पिछले 6 महीने कैसे निकले? वी हैव ऑलरेडी डन अ लाइव क्लासेस लास्ट ईयर. आप उन बच्चों से एक बार फीडबैक ले सकते हैं कि हाउ वॉज फार्माकोलॉजी लाइव क्लास एट पीडब्ल्यू मेडेड. आप मेरी बात मत सुनिए, किसी और की बात मत सुनिए, आप उस बच्चे की बात सुनिए जिसने ऑलरेडी क्लास ले चुके हैं. थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैड टेकन फार्माकोलॉजी क्लास लास्ट ईयर. जस्ट आस्क देम हाउ वॉज द फीडबैक. देखो, मैं अपनी तारीफ नहीं करूंगा, मैं अपनी बुराई भी नहीं करूंगा. वो बच्चा जो है, जो आपका फ्रेंड है, वो आपको ट्रुथ बताएगा, ठीक है. आप उनसे पूछिए. निशांत, प्लीज गिव. एब्सोल्युटली आर्सन जी, मोटिवेशन इज ऑलवेज टेम्परेरी, डिसिप्लिन इज ऑलवेज कंसिस्टेंट. इट इज व्हाट डिसिप्लिन मेक्स यू अ बेटर पर्सन. बट बेटा, डिसिप्लिन होने के लिए आपको मोटिवेट होना बहुत जरूरी है. डिसिप्लिन आता तो बेटा मोटिवेशन से ही है. सो बट मोर इंपॉर्टेंट इज डिसिप्लिन, बट डिसिप्लिन कम्स थ्रू मोटिवेशन ओनली. अगर आप अंदर से इंस्पायर्ड नहीं होंगे, तो आप डिसिप्लिन भी नहीं होंगे. आप हर चीज को बड़ा लाइटली और कैजुअल लेना शुरू कर देंगे. तो इंस्पिरेशन इज अ वेरी पावरफुल वेपन. एस्पिरिन से बेटा आयन ट्रैपिंग होती है, पेप्टिक अल्सर होते हैं, यस. पर बेटा, हम एस्पिरिन हार्ट अटैक के लिए देते हैं, एमआई के लिए देते हैं. तो बताओ, AR0725, अ ब्यूटिफुल नेम. हार्ट अटैक ज्यादा डेंजरस चीज है कि पेप्टिक अल्सर ज्यादा डेंजरस चीज है? एस्पिरिन हार्ट अटैक को ठीक कर देता है, एमआई का ड्रग ऑफ चॉइस है, पर इससे पेप्टिक अल्सर हो जाते हैं. हार्ट अटैक इज मोर डेंजरस, इसीलिए हम एस्पिरिन को देते रहते हैं, क्योंकि इससे एमआई प्रिवेंट होता है. अब बात आई पेप्टिक अल्सर की, उसको हम ठीक कर सकते हैं. पेप्टिक अल्सर को ठीक करने के लिए हमारे पास ड्रग है. ड्रग ऑफ चॉइस फॉर एस्पिरिन इंड्यूस्ड पेप्टिक अल्सर इज प्रोटोन पंप इनहिबिटर्स. फाइन, यस. रौनक मेडिकोस, यू आर एब्सोल्युटली राइट. मैंने आपको लास्ट क्लास में लिखवाया था ये बात, ठीक है. सो वी विल कंक्लूड आवर सेशन हियर. कल मिलते हैं, बाकी का एब्जॉर्प्शन वाला पार्ट पढ़ेंगे. टिल देन, गुड बाय. ईट हेल्दी, रिस्पेक्ट योर एल्डर्स, केयर एनिमल्स लाइक योर पेट्स. सी यू.